यार पता नहीं क्यों, पर जब भी कोई यौन करता है ना, पूरा दुनिया चेन रिएक्शन में फट जाती है। देखो ये, एक बंदा यौन किया और बस यॉर्निंग वायरस स्टार्ट हो गया। एक के बाद एक सब गिर रहे हैं। वाह, यॉन स्क्वाड एक्टिवेटेड। साइंटिस्ट बोलते हैं यॉर्निंग ट्रिगर्स मिरर न्यूरॉन्स, पर भाई ये तो न्यूक्लियर लेवल है। कंडक्टर अंकल फुल पावर से रोक रहे हैं, मैं नहीं करूंगा यॉन, लेकिन गेम ओवर। लाइक एंड सब्सक्राइब करो वरना यॉन अटैक लोडिंग।